अरे पतलू, खाली पेट मेरा दिमाग की बत्ती नहीं चलती, जल्दी कुछ करो, बचाओ। अरे मोटू, ये तूने क्या कर दिया? रोको इसे। जिंदगी का आ जाए मजा, जब मिल जाए गर्मा गर्म समोसा। तो ले लो, ले लो, ले लो, ये भी ले लो, ये भी ले लो। मीना, बड़े बड़े देशों में ऐसी छोटी छोटी बातें तो होती रहती है। हाँ? इस वक्त मैं आपको बतला दूं कि जनकपुर रोड पुपरी में हूं और हमारे साथ में ये जो लड़का देख रहे हैं, ये इनसे हम परिचय करवावे उससे पहले हम बतला देते हैं कि ये दुर्भाग्यवश कहिए कि ये शुरू से पहले से बहुत ही अच्छा लड़का थे, होनहार थे, काफी कुछ इनमें भरा हुआ था, भगवान का दिया हुआ। लेकिन संजोग कहिए कि पिछले 5 वर्षों से 5 वर्ष पहले इनके दोनों आंखें की रोशनी चली गई। अब ये बहुत कम दिखता है, वो भी एक आंख से मात्र दिखता है, दूसरा आंख से कुछ भी नहीं दिखता है। हम इनको दिव्यांग या विकलांग नहीं कह सकते हैं, क्योंकि ये आंख से भले ही नहीं देख पाते हो, लेकिन इनका दिमाग जो है, ब्रेन जो है, आईक्यू लेवल जो कह सकते हैं, वो काफ़ी मजबूत है। और हो भी क्यों नहीं, क्योंकि इन्होंने शुरू से जो मेहनत किया है उसका रंग जो है, उसका परिणाम जो है अब आकर के मिल रहा है। जी हाँ, तो ये है वॉइस आर्टिस्ट, विक्की कुमार नाम है इनका। और ये तरह तरह के आवाज़ को जो है अपने मुख से निकालते हैं, चाहे वो किसी भी तरह का कार्टून हो, कोई भी एक्टर हो, कोई भी अभिनेता हो, कोई भी नेता हो, मतलब किसी के आवाज़ को भी हूबहू कॉपी करके सीधा निकाल देना है। यहाँ तक कि अगर आप डीजे पे गाना बजता है, डीजे का रिमिक्स वगैरह जो होता है, डीजे के रिमिक्स को भी अपने ही मुंह से ये निकालते हैं। आप सोच नहीं सकते हैं कि डीजे बज रहा है या फिर ये मुंह से निकाल रहे हैं। तो आइए इन सभी बातों को जानते हुए सीधा हम इनसे परिचय करवाते हैं एक बार और। क्या नाम हुआ आपका? सर, मेरा नाम विक्की कुमार दास है। विक्की कुमार दास जी, आप करते क्या हैं? सर, मैं मिमिक्री करता हूँ, गीत भी गाता हूँ और एक्टिंग तो मेरा पहचान है। और इसके अलावा मैं बीट बॉक्सिंग भी करता हूँ सर। बीट बॉक्सिंग बहुत ही अच्छा करते हैं। हम चाहेंगे कि सबसे पहले जो है इसका शुरुआत जो है आप बीट बॉक्सिंग से ही करें। ठीक है। सबसे पहले रॉक म्यूजिक। थैंक यू। और ये क्या था? सर, ये नॉर्मल बीट बॉक्सिंग था, जैसे रॉक म्यूजिक की तरह ही था। और इसके बाद उसी में मिलाकर मैं डीजे का आवाज भी निकाला था, जैसे कि अभी निकालने जा रहा हूँ। इसके बाद मैं रैप म्यूजिक निकालूंगा।
थैंक यू सर। अब ये मतलब ये था हिप हॉप, हिप हॉप भी था और इसमें रैपिंग भी मिला हुआ था।